मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द चैनल टू आवर न्यू व्लॉग। तो आज ही फ्राइडे और कितना तारीख है आज? 3 तारीख। और 3 तारीख। अभी बज रहे सुबह का 7 और हम लोग आज आए हैं अपना फ्लैट का टेरिस पे। और इतना सर्दी जुकाम है, इतना धूप निकल गया है कि मैं देख ही नहीं पा रही हूँ। अब लोग देख रहे मेरे आँख से, मुंह से कैसे पानी निकल रहा है। बहुत ज़्यादा सर्दी जुकाम है, मुझे मुर्गा चीख रहा है। पतिदेव मॉर्निंग वॉक करने के लिए आज छत पे आए हैं। हम अपने आंखों के सामने पतिदेव का मॉर्निंग वॉक करवाएंगे और प्राणायाम भी करवाएंगे। और आप लोगों को मेरा घर का छत से पूरा ये एरिया का व्यू दिखाते, तो बिना स्किप किए हुए आखिर तक बने और लाइक कमेंट शेयर जरूर कर दीजिए। और जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वो लोग प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर दीजिए। देख सकते हैं पतिदेव यहाँ पे कैसे मॉर्निंग वॉक कर रहे हैं। और जो मुर्गा चीख रहा था वो और कहीं नहीं था, इसी छत पे था। तो चलिए आप लोगों को मुर्गा भी दिखा दे, क्योंकि पतिदेव अभी मुर्गा देख के आ रहे। और जानते हैं यहाँ पे एक पेट हाउस भी है। मतलब अगर आप लोग इस फ्लैट में रहते हैं और आप लोग कहीं बाहर घूमने जाना चाहते हैं और आपके घर में पेट हो, तो आप लोग यहाँ पे छोड़ सकते हैं इसमें। वही देखिए कितना बड़ा मुर्गा है, बाप रे। मे भी किसी का पेट ही है ये जो छोड़ के गया होगा। ये रहा मेरा फ्लैट से बाहर का व्यू और ये रहा चर्च। कितना अच्छा है ना, घर के सामने चर्च होना या मंदिर होना, भगवान जी से रिलेटेड कोई भी चीज़ होना। जब हम लोग पिछले घर में थे, मेरे घर के नीचे ही एकदम गणेश टेम्पल था और यहाँ आए तो यहाँ पे चर्च मिल गया। भगवान जी मेरे साथ साथ ही चलते। तो आज मैंने डिसाइड किया था कि आज मैं पतिदेव से व्लॉगिंग ज़रूर करवाऊंगी। मैं आँख नहीं खोल पा रही हूँ, यहाँ पे बहुत रोशनी आ रहा है, लेकिन मैंने बहुत कोशिश किया पतिदेव से मैं व्लॉगिंग नहीं करवा पाई। पतिदेव मेरे शर्म के मारे परेशान हो जा रहे। मैं पतिदेव को सिखा रही थी, बोलिए गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। पतिदेव हंस के परेशान हो जा रहे थे। तो अगर थोड़ा बहुत कुछ ले पाती हूँ तो आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। पे रुकिए, अब बोलिए। कुछ नहीं बोलेंगे। नहीं बोलिए ना गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। गुड मॉर्निंग नहीं, और भी कुछ बोलिए जो जो सिखाए थे। ठीक है, बोलिए ना। नहीं थोड़ा बहुत ट्राई कीजिए। जैसे कि आप लोग देख लिए, बहुत कोशिश की हम, पर पतिदेव से नहीं बुलवा पाए, शर्म के मारे परेशान हो रहे। दिन भर जो आदमी इतना कस्टमर हैंडल करते हैं वो आदमी कैमरा फेस नहीं कर पाता है। तो चलिए बिना स्किप के आखिर तक बने रहिए, देखिए और क्या क्या इंटरेस्टिंग आज होने वाला है। मुर्गा चीख चीख के परेशान हो जा रहा है, लेकिन और कोई नहीं बोल पा रहा। आखिरकार फाइनली वो घड़ी आ ही गया है कि पतिदेव से हम प्राणायाम करवा सके। इसी कारण से छत पे लेके आना। बाहर मॉर्निंग वॉक करने जाते तो पैदल चल के चाय पी के आ जाते हैं, प्राणायाम नहीं होता है। लेकिन प्राणायाम इनके हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसीलिए हम ज़बरदस्ती छत पे लेके आए हैं।
प्राणायाम करने से शरीर में बहुत सारा चीज़ अच्छा रहता है। खाली चलना ही या एक मॉर्निंग वॉक करने, एक्सरसाइज करने से चीज़ करने कम से कम कपाल भाती और अनुलोम विलोम तो इंसान को करना ही चाहिए। फाइनली आज के लिए पतिदेव का एक्सरसाइज हो गया कंप्लीट और अभी बज रहा है सुबह का 8:30 और अब बहुत देर हो गया हम लोग एक्सरसाइज कर लिए हैं। अभी हम लोग नीचे चलते हैं, पतिदेव को ऑफिस जाना है, आज फिर मीटिंग है तो लेट हो जाएगा। तो चलिए चलते हैं नीचे और फिर ऑफिस के लिए तैयार होते हैं और हम फिर एज यूजुअल वही डेली की तरह घर में रह जाते हैं भाई के साथ किच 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 करते करते। तो चलिए सीधा नीचे जाके मिलते घर में जाके। चलिए घर पे आ गए हैं, अब बनाते थोड़ा सा बढ़िया सा चाय और चाय पीते हैं। अदरक वाला चाय बनाते हैं क्योंकि सर्दी जुकाम इतना ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा कष्ट हो रहा है। थोड़ा सा चाय पीते तो थोड़ा सा आराम पड़ेगा। पतिदेव बना रहे मेरे लिए ब्रेकफास्ट, जो सुबह सुबह वो हमको देते हैं। आप लोगों को पता ही है मेरा हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जा रहा है और पतिदेव देखिए धूप में बैठ के चाय पी रहे हैं, पूरा फुल एंजॉय कर रहे हैं। बस घर का सबको मिस कर रहे हैं, मम्मी पापा सब कोई साथ में होते तो और मज़ा आता। इतना अच्छा घर है, कोई बात नहीं, थोड़ा दिन बाद सब साथ में आ जाएंगे। तो चलिए चाय पीते हैं, उसके बाद ब्रेकफास्ट करते हैं, फिर पतिदेव को ऑफिस जाना है। सो फाइनली आज पतिदेव सूर्य भगवान का पूजा कर ही रहे हैं क्योंकि इतना सुंदर पूर्व का सूरज आ रहा है इधर। बहुत अच्छा जगह है सूरज भगवान को अर्घ देने के लिए। तो फाइनली पतिदेव से आज दिलवा करा ही दिए नया घर में, अब दिल खुश हो गया। अब गरम चला गया। चलिए पतिदेव जा रहे फाइनली ऑफिस, पतिदेव को सी ऑफ कर देते हैं, फिर पूरा दिन भाई के साथ रहते हैं। पतिदेव जूता पहन के बाहर निकल गए हैं। तो पतिदेव को बाय बाय करते हैं। बाय बाय मोटू, बाय। चलिए अभी बज गया है 11:30 और देख सकते हैं मेरा हालत कैसा है। बहुत ही ज़्यादा तबीयत खराब हो रहा है, एकदम बहुत कष्ट हो रहा है बहुत। तो मैंने अपने नया घर का डेकोरेशन के लिए जो जो सामान ऑर्डर किया था, तो उसमें से पहला सामान आज आ गया है, दिखाते हैं आप लोगों को। कहाँ गया? हो रहा, ये रहा पहला सामान, और भी बड़ा बड़ा सब सामान आ जाने वाला है। तो सामान वामान आता है। पतिदेव अभी मेरा मेडिसिन लेके आ रहे हैं, ऑफिस गए थे। आप लोगों को जैसे मैंने बताया था कि सुबह मीटिंग था, ऑफिस से मीटिंग अटेंड करके अभी मेरे डॉक्टर से बात करके मैम ने दवा दी है
तो वो लेके आ रहे, तो चलिए पतिदेव के लिए थोड़ा सा लंच बना के रखते हैं, आके खाएंगे। परेशान हो गए सर्दी से, बहुत ही हालत खराब हो रहा है मेरा। तो चलिए खाना बना लेते हैं। सब्जी उब्जी काट लिए हैं, भिंडी और आलू का भुजिया बनाते हैं, दाल बनाते हैं, चावल और रोटी बनाते हैं। भिंडी और आलू काट लिए, तो चलिए इसको छोंक लेते हैं। कढ़ाई में पति बनाने वाले, उनको लेट हो जाएगा। फाइनली मेरा खाना बन चुका है और पतिदेव को खाना दे देते हैं। वो आए हैं मीटिंग कंप्लीट करके, खाना खा के लंच ब्रेक हुआ है उनका ऑफिस में, क्योंकि मेरे घर एकदम ब्रांच के बगल में है, इसीलिए वो आ गए खाना खाने के लिए। चलिए उनको खाना खिलाते, उसके बाद आप लोगों से बात करते हैं, दिखाते क्या क्या खाना बना है। बन गया है मेरा दाल, देख सकते हैं, भिंडी का भुजिया, रोटी, और उधर चावल बना। चावल किधर है? उधर है, चावल बना हुआ है। तो सोचे थे कि आज नहीं नहाएंगे, आप लोगों को भी मैंने कहा था कि आज मैं नहीं नहाऊंगी, पर नहाए बिना शरीर को अच्छा नहीं लगता है, तो इसलिए थोड़ा सा हल्का गर्म पानी से नहा लिए हैं। अब चलिए अढ़ाई बज रहा है, 2:45 बज रहा है, तो चलिए लंच कर लेते हैं। ये रहा खाना लेके आ गए हैं, लंच करते, दवाई खाते हैं, ये देखते शाम तक थोड़ा ठीक होता है क्या। बहुत तकलीफ है रे बाबा, पूरा शरीर छोड़ दे रहे हैं से। फ्रेंड्स अभी बज गया है शाम का 6:30 और बाहर का वेदर दिखाते आप लोगों को। पतिदेव आ गए ऑफिस से और भाई मेरे बहुत ज़्यादा सर्दी के कारण फीवर हो गया, और भाई अभी काढ़ा बना के दिया है हमको। तो चलिए काढ़ा पीते हैं, और पतिदेव को देख सकते हैं, भाई भी काढ़ा पी रहे, पतिदेव भी काढ़ा पी रहे। बाहर का वेदर दिखाते, बहुत मस्त वेदर किया है। फाइनली पतिदेव आज लेके आ गए मेरे घर के लिए पेड़ पौधा। तो आप लोग देख सकते हैं पतिदेव कौन सा पेड़ लेके आए। ये कौन सा पेड़ है मुझे नहीं पता, लेकिन बड़ा ही खूबसूरत दिख रहा है। और वो है, आप सबको पता है, एरिका प्लांट। तो अब मेरा लिविंग रूम का देखिए, सोफ़ा कम बेड भी आ गया। सारा सामान संडे तक आ ही जाएगा लगभग, फिर हम अपने लिविंग रूम का बहुत अच्छे से डेकोरेट करेंगे। ये वाला पेड़ तो बहुत ही सुंदर है। ओह वाह, तुलसी जी भी आई है मेरे घर में। सो फ्रेंड्स अभी बज रहा है रात का 9 और बाहर बहुत बारिश हो रहा है और मुझे बहुत ज़्यादा फीवर हो गया है और वीडियो शूट करने का मेरा हिम्मत नहीं है। तो चलिए आज ही इस ब्लॉग को यहीं तक रखते हैं। अगर अभी तक आप लोग कंटिन्यू किए तो छोड़ के जाने के पहले प्लीज़ डू लाइक कमेंट शेयर, और जो लोग मेरे चैनल पे नए वो लोग प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर दीजिएगा। कल मिलते हैं या परसों मिलते हैं, तबीयत ठीक होने पर मिलते हैं आप लोगों से। तब तक के लिए अच्छे रहिएगा, सेफ रहिएगा, सुरक्षित रहिएगा। बाय, गुड नाइट।